माय चैनल बी प्रो विथ अलका। आज हम बनाएंगे तंदूरी गोभी, वो भी कढ़ाई में। अब गोभी का सीजन चल रहा है, फ्रेश गोभी आ रहे हैं, तो इस बार क्यों ना कुछ नया ट्राई किया जाए। आज हम बनाएंगे तंदूरी गोभी। तो चलिए शुरू करते हैं। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आता है तो लाइक करें। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं। तंदूरी गोभी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है कॉलीफ्लावर 1 स्मॉल साइज्ड, रोस्टेड बेसन चाहिए 1/4 कप, कर्ड 1/2 कप, जिंजर गार्लिक पेस्ट 1 टीस्पून, टर्मेरिक पाउडर 1/4 टीस्पून, कश्मीरी रेड चिली पाउडर 1 टीस्पून, कोरिएंडर पाउडर 1/2 टीस्पून, क्यूमिन पाउडर 1/2 टीस्पून, तंदूरी मसाला 1 टेबलस्पून, गरम मसाला 1 टीस्पून, सॉल्ट टू टेस्ट, ब्लैक सॉल्ट 1/4 टीस्पून, कसूरी मेथी 1 टीस्पून, 1/2 टीस्पून अजवाइन और चाहिए तेल। सबसे पहले कढ़ाई में हम पानी लेंगे, उसमें डालेंगे नमक और हल्दी। उसमें हम गोभी को साफ करके उसमें डाल देंगे और मिनिमम 10 मिनट तक हमें लो फ्लेम पर इसे उबालेंगे। अब हम इसे पलट लेंगे। एक तरफ का 5 मिनट हम उबालेंगे, दूसरे तरफ का भी 5 मिनट, टोटल 10 मिनट ही हम इसे उबालेंगे और 80% तक ही इसे पकना है, ज़्यादा नहीं पकाएंगे। गोभी अब अच्छे से बॉईल हो चुका है, ज़्यादा नरम नहीं करेंगे, 80% तक ही उसे पकाएंगे हम। अब ये हो गया है, निकाल लेंगे। एक मिक्सिंग बाउल में सबसे पहले हमें सारे मसाले और नमक लेना है, उसमें भुने हुए बेसन डालना है और दही डालना है, साथ ही अदरक लहसुन का पेस्ट भी अच्छे से मिलाएंगे। इन सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। थोड़ा सा पानी डाल के, घोल हमारा ज़्यादा पतला होना नहीं चाहिए, पतला होगा तो गोभी में लग के नहीं रहेगा, इसलिए हमें गाढ़ा घोल ही बनाना है। अब मसाला हमारा तैयार है। अब हम गोभी को इस मसालों के साथ कोटिंग करेंगे। अच्छे से चारों तरफ से उसे लगाना है। पलट के उसके पीछे के तरफ भी हम अच्छे से मसाला भर देंगे, कोने कोने में अच्छे से भरेंगे ताकि इसका टेस्ट अच्छा आए। अब ये तैयार हो चुका है। अब हम इसे 1 घंटे के लिए मैरिनेट करके रखेंगे। अब कढ़ाई गरम करके उसमें डालेंगे थोड़ा सा तेल और इसमें गोभी को रोस्ट होने देंगे। इसको ढककर मीडियम लो फ्लेम पर हम अच्छे से पकने तक रखेंगे। अब ढक्कन निकालकर उसे पलटेंगे। अगर बार बार पलटेंगे तो अच्छे से वो रोस्ट नहीं हो पाएगा, कड़क रोस्ट नहीं होगा। पलटने के बाद बाकी के जो थोड़े से मसाले बचे हुए होंगे उसके ऊपर लगा देंगे। अब ढककर दूसरी तरफ का भी अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। अब हम ढक्कन निकालकर उसे चेक करेंगे। दूसरी तरफ का भी हम पलट लेंगे और उसके ऊपर हम थोड़ा सा तेल डालेंगे ताकि वो अच्छे से और ज़्यादा क्रिस्पी हो सके। ज़्यादा नहीं, 2 मिनट के लिए ही उसे और पकाएंगे। ये देखिए बन गया हमारा तंदूरी गोभी इन कढ़ाई। अब हम गैस ऑफ कर लेंगे। अब हम इसे काट के देखते हैं ये कैसा बना है। ये देखिए अंदर से सॉफ्ट और बाहर से क्रिस्पी, कितना अच्छा पका है और अच्छे से रोस्ट हुआ है, वो भी कढ़ाई में। तंदूरी गोभी रेडी टू सर्व। गर्मा गर्म तंदूरी गोभी चावल, रोटी, नान के साथ आप इसका मज़ा लीजिए। बहुत ही मसालेदार, क्रिस्पी,
सॉफ्ट गोभी का आनंद आप लीजिए और अपना कमेंट्स हमें शेयर कीजिए। पसंद आए तो लाइक जरूर कर ले। अपना कमेंट्स हमें शेयर करना ना भूले। थैंक्स फॉर वॉचिंग।